हर प्रकार की खांसी, चाहे बलगम वाले हो या सूखी खांसी हो, ठीक करने के लिए हम त्रिफला, हरड़, बहड़ा, आंवला और त्रिकुट अर्थात सौंठ, काली मिर्च, पीपल 6 चीज़ों को यदि हम 25-25 ग्राम लेकर कूट पीस कर चूर्ण बना लेते हैं और 3-3 ग्राम दवा प्रातः सायं शहद के साथ मिला के चाटते हैं, हर प्रकार के खांसी दूर हो जाती है। अत्यंत सस्ती परंतु गुणों में अपूर्व दवा है। प्रयोग करें और निरोग बने। पंसारी दुकान में भी आपको मिल जाएगा। मदार, आक, अरक, अकवन के 4-5 सूखे पत्ते को जला लेकर रात में यदि पानी में भिगो कर रखते हैं, सुबह छान कर पीते हैं, ये खांसी नष्ट करने के लिए अचूक और चमत्कारी दवा है। इसे अर्क इंग्लिश में जाइंट मिल्क बीट भी बोलते हैं। अदरक का रस 1 चम्मच, शहद 1 चम्मच मिलाकर यदि हम दिन में 1-2 बार 3 बार चाटते हैं, इससे खांसी, सर्दी, जुकाम, सांस रोग के लिए भी और कफ और रुचि इत्यादि भी दूर होते हैं। ये होता है अदरक, इंग्लिश में जिंजर, अदरक और दूसरी भाषा में आदा, अदू इत्यादि अलग अलग भाषा में बोलते हैं। शहद को इंग्लिश में हनी बोलते हैं, दूसरा भाषा में मौत, मधु इत्यादि बोलते हैं। समुद्र फेन खांसी को दूर करने के लिए महाऔषधि है। समुद्र फेन को बारीक चून कर लेंगे और 1 ग्राम यदि शहद में मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटते ही से भी खांसी ठीक हो जाता है। केले के पत्ते सुखाकर यदि हम जला लेते हैं और इस राख को पीसकर रख लेते हैं, यह राख 1 ग्राम अर्थात 1 चम्मच में 5 ग्राम लगभग रहता है, तो 1 ग्राम यदि हम थोड़े से शहद मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटते हैं, इससे भी खांसी ठीक हो जाती है। ये होता है केले, इससे इंग्लिश में बनाना और बंगाली में केला और उड़िया में कदली, अलग अलग भाषा में अलग शब्द भी बोलते हैं। इनके पत्ते लेंगे। सरसों का तेल जिसे मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं, दिन में जी 2 बार हम गुदा अर्थात एनास, मूलद्वार के भीतर और बाहर अर्थात ऊपर में लगाते हैं, तो सभी प्रकार के खांसी और दूर हो जाती है। बार बार शीशा, मिरर, आईना जिसे बोलते हैं, देखने से भी खांसी में बहुत लाभ होता है। ये सरसों का तेल हम घर का खेती का भी ले सकते हैं, नहीं तो पतंजलि व अच्छा क्वालिटी का सरसों का तेल को हम यूज करेंगे। काकड़ा सिंगी, इसे करकट सिंगी भी बोलते हैं, इसको बारीक पीस कर कूट कर यदि पानी के छींटे से गीला करें और चने बराबर गोलियां बना लें और 1-1 गोली यदि सुबह शाम ताज़ा पानी के साथ लेते हैं, इससे भी खांसी किसी प्रकार भी हो, चाहे बलगम वाले हो, सूखी हो, ठीक हो जाती है। परीक्षित प्रयोग है। इंग्लिश में इसे गोल प्लांट, बंगाली में काकड़ा सिंगी इत्यादि अलग अलग भाषा में भी बोलते हैं। नहीं तो बांस से, जिसे बाम्बू बोलते हैं, बांसो बोलते हैं, इसके 8-10 पत्ते आधा किलो पानी में उबालेंगे। जब आधा रह जाएगा ठंड करके एवं मिश्री मिलाकर यदि पीते हैं, इससे भी खांसी दूर हो जाता है। अद्भुत औषधि है। नहीं तो खांसी बांस से के, जिसको बाम्बू बोलते हैं, इसके हरे पत्ते का रस 10 ग्राम 2 चम्मच और शहद 10 ग्राम लगभग 2 चम्मच, दोनों को मिलाकर थोड़ा थोड़ा चाटने से भी खांसी नष्ट हो जाता है। ये तो है बांस।
इंग्लिश में बाम्बो, उड़िया में बाउंसो, बंगाली में बांस इत्यादि अलग अलग भाषा में अलग अलग नाम बोलते हैं। शहद को इंग्लिश में हनी, उड़िया में मधु, मोहू, मध इत्यादि अलग अलग भाषा में भी बोलते हैं। सफ़ेद फिटकरी 10 ग्राम और चीनी 100 ग्राम दोनों को मिलाकर बारीक पीस लेंगे और इस चूर्ण को 14 पुड़िया 14 पैकेट बना लेंगे। सूखी व खुश्क खांसी हो तो गुनगुने दूध के साथ लेंगे और बलगम तर खांसी हो तो पानी का साथ लेंगे। अत्यंत सस्ता इलाज है और इससे सस्ता और शीघ्र प्रभावशाली नुस्खा मिलना भी कठिन है। यह है फिटकिरी। मुनक्का के बीज निकालकर इसमें 3 काली मिर्च रखकर चबाएं और मुंह में रखकर यदि रात में सो जाते हैं 5-7 दिन में खांसी दूर हो जाएगी। मुनक्का होता है जो बड़े किशमिशी बीज वाला होता है, उसको मुनक्का बोलते हैं और मुनक्के को बीज निकाल कर यूज करना है। ये तो है काली मिर्च, इंग्लिश में ब्लैक पेपर, दूसरे भाषा में मरीचो, गोलमरीचो, मीरे इत्यादि बोलते हैं काली मिर्च को। सूखी खांसी के लिए 1 चम्मच हल्दी का चूर्ण और 2 चम्मच शहद मिलाकर यदि दिन में 2-3 बार चाटते हैं, इससे सूखी खांसी ठीक हो जाती है। ये होता है हल्दी, इंग्लिश में टर्मरिक, दूसरी भाषा में हलूद और अलग अलग नाम भी बोलते हैं। शहद को इंग्लिश में हनी, दूसरा है मधु आदि बोलते हैं। नहीं तो गरम दूध 400 ग्राम में 100 ग्राम गर्मा गर्म शुद्ध जलेबी डालकर यदि खा लेते हैं, इससे भी सूखी खांसी जड़ से नष्ट हो जाती है। गरम जलेबी मिठाई दुकान से हम ले लेंगे।